मेरा नाम धनजीत कुमार है। मेरा घर नथुलिया चौका सबूर है। मुझे माइग्रेन अर्थात पागलपन का रोग था, शिकार था, जो 2012 में ही हो गया था और 2024 आज चाहते 24 साल हो गए। और मुझे पता चला कि सतीश सर थेरेपी देते हैं। मैं यहाँ आया तो अब मेरा दवा भी छूट गया और माइग्रेन भी शांत हो गया है और नींद भी अच्छी आने लगी है। मैं अच्छी तरह से स्वस्थ हो चुका हूँ।